अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन स्टूडियो यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, मुझे कुछ रिंगटोन कॉन्टेंट्स के हवाले से मैसेजेस रिसीव हुए कि भाई अगर कोई भी यूट्यूबर अपने यूट्यूब चैनल पे रिंगटोन कॉन्टेंट्स को अपलोड करता है, बेसिकली उस यूट्यूबर का जो चैनल है वो कुकिंग का है, ब्लॉगिंग का है या व्लॉगिंग का है। सादा अल्फाज में बात की जाए, वो यूट्यूबर जो अपने यूट्यूब चैनल पे रिंगटोन कॉन्टेंट्स को अपलोड करता है, वो अपने यूट्यूब चैनल पे रेगुलर बेसिस पे रिंगटोन कॉन्टेंट्स को छोड़ के किसी और टॉपिक पे काम कर रहा है, यानी कि किसी और टॉपिक पे वीडियोस को अपने YouTube चैनल पे अपलोड कर रहा है। तो वो क्या करता है, एक हफ्ते के दौरान में 2 से 3 वीडियो ऐसी अपलोड करता है जो रिंगटोन कंटेंट्स के हवाले से होती हैं। तो भी क्या अगर वो यूट्यूबर जो अपने YouTube चैनल पे रिंगटोन कंटेंट्स को अपलोड करता है, तो क्या ऐसे YouTube चैनल मोनेटाइज होंगे कि नहीं होंगे? अगर उस यूट्यूबर का चैनल मोनेटाइज हो भी जाता है, तो वो वीडियोस जो रिंगटोन कंटेंट्स के हवाले से हैं, उन वीडियोस पे मोनेटाइजेशन अनेबल होगी, यानी कि ऑन होगी कि नहीं होगी? तो भाई ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। मुझे खुद ये बहुत क्वेश्चन पसंद आया है, क्योंकि बहुत सारे नए यूट्यूबर्स क्या कर रहे हैं, अपने यूट्यूब चैनल पे ज्यादा व्यूज लेने के लिए रिंगटोन कंटेंट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो भाई देखें, अगर आपका कुकिंग का चैनल है या फिर किसी और टॉपिक पे आप यूट्यूब पे काम कर रहे हैं, तो आप एक हफ्ते के दौरान में 2 से 3 वीडियोस ऐसी अपलोड करते हैं जो भाई रिंगटोन कंटेंट्स के हवाले से है। तो आप इस तरह से अपलोड कर रहे हैं, ये सोच के अपलोड कर रहे हैं भाई मैं ये वीडियो अपलोड करूंगा, मुझे ज्यादा व्यूज मिलेंगे। लेकिन आपका टॉपिक कोई और है, लेकिन जो आपको रिंगटोन कंटेंट्स पे व्यूज मिलेंगे वो रिंगटोन वाले ही मिलेंगे। वही व्यूज जो आप यूट्यूब पे किसी और टॉपिक पे काम कर रहे हैं, वो आपकी दूसरी वाली वीडियोस को वॉच नहीं करेंगे। भाई जो आपने रिंगटोन वाली वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया है, वो ऐसे व्यूज है जो रिंगटोन के रिलेटेड व्यूज है। भाई जैसे ही आप रिंगटोन वाली वीडियो को अपलोड करेंगे, आपको इसी रिंगटोन वाली वीडियो पे मोस्टली व्यूज मिल सकते हैं, इवन के हजारों में मिल सकते हैं, इवन के आपको 500 से ज्यादा भी एक दिन में मिल सकते हैं। ये कंफर्म बात है। भाई मैंने यूट्यूब पे ऐसे ऐसे चैनल्स भी देखे हैं, वो कुकिंग के चैनल है, वो व्लॉगिंग के चैनल है, यानी कि किसी और टॉपिक पे काम कर रहे हैं, लेकिन वो जैसे ही रिंगटोन वाली वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करते हैं, तो उसी रिंगटोन वाली वीडियो पे भाई उनको बहुत सारे हजारों में भी व्यूज मिल जाते हैं। लेकिन वही यूट्यूबर जो अपने यूट्यूब चैनल पे किसी और टॉपिक पे वीडियो को अपलोड करते हैं, वो उसी वीडियो पे जो व्यूज होते हैं वो 50 होते हैं, वो 100 होते हैं, वो 150 होते हैं, इससे भाई बढ़ ही नहीं पाते हैं। तो भाई अगर आप अपने YouTube चैनल पे रिंगटोन कॉन्टेंट्स को अपलोड कर रहे हैं, या फिर वो यूट्यूबर जिनका YouTube का ऐसा चैनल है जिसपे मोस्टली रिंगटोन कॉन्टेंट्स ही पड़े हुए हैं, तो भाई YouTube क्या करेगा, आपके इस तरह के चैनल्स को मोनेटाइज करेगा। वो किस तरह से करेगा? भाई देखें, अगर तो आपने अपनी ऐसी वीडियो क्रिएट की है जिसमें आपकी रिंगटोन आपकी पर्सनली है, यानी कि कॉपीराइटेड रिंगटोन नहीं है, या फिर आपने कोई म्यूजिक ऐड किया है उसमें कॉपीराइटेड म्यूजिक शामिल ना हो, या फिर आपने ऐसे वॉलपेपर्स यूज किए हैं जिसमें कॉपीराइटेड वॉलपेपर ना हो, यानी कि आपका जितना भी रिंगटोन का कंटेंट है वो अगर आपका जाती है, पर्सनली है, तो भाई YouTube क्या करेगा, आपके इस तरह के रिंगटोन वाले कंटेंट्स को डेफिनेटली मोनेटाइज करेगा। अगर आपका चैनल ऐसा भी है जिसपे मोस्टली रिंगटोन कंटेंट्स पड़े हुए हैं, वो 1 मिनट से ज्यादा के भी होनी चाहिए। भाई मोस्टली कंटेंट्स आपका 1 मिनट से कम का ना हो। ये मैं इससे पहले भी एक वीडियो क्रिएट कर चुका हूं। अगर आपका चैनल ऐसा है जिसपे मोस्टली कंटेंट 1 मिनट से कम का पड़ा है, तो जैसे ही आप YouTube पार्टनर प्रोग्राम के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो भाई अगर आपके माइंड में ये कंफ्यूजन थी कि भाई अगर कोई भी यूट्यूबर अपने यूट्यूब चैनल पे रिंगटोन कंटेंट्स को अपलोड कर रहा है तो उनका चैनल मोनेटाइज होता है कि नहीं होता? भाई डेफिनेटली होता है, और 100% होता भी है। तो भाई अगर आप इस तरह से कर रहे हैं कि भाई मैं इन रिंगटोन कंटेंट्स को अपलोड करूंगा और ज्यादा व्यूज लूंगा, तो भाई आपके वही व्यूज रिंगटोन वाले व्यूज ही होंगे, वो आपकी दूसरी वाली वीडियोस को वॉच नहीं करेंगे। तो भाई ये थी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। बहुत सारे नए यूट्यूबर्स के माइंड में ये कंफ्यूजन थी, भाई अगर कोई भी यूट्यूबर इस तरह के कंटेंट्स अपलोड करते हैं, उनके चैनल मोनेटाइज होते हैं कि नहीं होते हैं? तो भाई आपको इसका बहुत ही सादा सा मैंने आंसर दे दिया है। अगर आपके चैनल पे पर्सनली कंटेंट पड़ा हुआ है रिंगटोन के रिलेटेड, तो आपके चैनल डेफिनेटली मोनेटाइज होते हैं। कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक ना हो, अगर आप इस तरह के कंटेंट्स अपलोड करते हैं कि भाई आपको कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए, फिर आप इस तरह का मवाक यूज करते हैं कि आपको कम्युनिटी स्ट्राइक आ जाए, तो भाई इस तरह के YouTube चैनल को मोनेटाइज नहीं करेगा। आई होप कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।